सो गाइस अभी हम जा रहे हैं संडे राइड पे, अपनी कावासाकी ZX 10R पीछे खड़ी है अपनी जीनोसो। तो गाइस जल्दी चलते हैं, थोड़ा लेट हो चुके हैं, भाई वेट कर रहे हैं अपना। सो गाइस फाइनली अश्मित भाई इज हेयर, ये रही अपनी 10R, अश्मित भाई की 10R। तो गाइस ये पहला हमारा मीटअप पॉइंट है। तो ये रहे कपिल भाई अपनी जीनोसो पे, देखो कैसे गले मिल रहे हैं। सो गाइस ये है हमारा सेकंड मीटअप पॉइंट। तो हमने निंजा 1000 वाले गाबा जी को साथ ले लिया है। तो चलते हैं आगे, पाजी वेट कर रहे हैं बहुत देर से, जल्दी से चलते हैं। सो गाइस फाइनली हायाबुसा वाले पाजी इज हेयर। तो गाइस पाजी को ना राजीव चौक पे रुकना था, पर वो गलती से ना आगे आ गए। सो गाइस हम धीरे धीरे राइड करते करते हम आ चुके हैं लेपर्ड ट्रेल। तो ये है अपना लाइनअप, हायाबुसा, 10R, जीनोसो, फिर निंजा 1000। सो गाइस ये बहुत अच्छा एरिया जहाँ पे हम अभी हैं भाई, पूरा पहाड़ों से घिरा हुआ है, ऐसा लगता है हम बिल्कुल मसूरी वसूरी आ चुके हैं।